बंधुगण मो हिमांशु कुमार होता मोर क्लिनिक दुर्गा होमियो तरफ मोर यूट्यूब चैनल होमियोपैथी इन ओडिया को आपण मन को बहुत बहुत स्वागत। एबे आमे मेट्रिया मेडिकल जो औषध गुड़िक अच्छी से औषध विषय आमे किसी आलोचना करिबा। मोर परवर्ती वीडियो गुड़िक मध्य गोटे पर गोटे औषध को वर्णना करने को अति शॉर्टकट रे आपण मन को आगरे किसी इनफॉरमेशन देवा को चेष्टा करी। आज यही अवसर रे मु प्रथमे एकोनेट को नेउछि। बंधुगण एकोनेट होछि एक प्लांट किंगडम रो एक उत्कृष्ट औषध। या आम सडननेस काम दिए एवं भय यार प्रमुख लक्षण होता है। एकोनाइट रे उद्वेग थाए, व्याकुलता थाए, भय थाए एवं यह केवल मन रे नुहे शरीर मध्य देखा देता है। रेस्टलेसनेस बा अस्थिरता यार एक प्रमुख लक्षण मध्य। हठात भावे रोगी पाखरे रोग देखा देता है एवं जदि तीव्र भावे हठात ज्वर आसे आमे ज्वर तरुण अवस्था एकोनाइट 30 पावर को दे आमे भल लाभ पाई थाओ। एथिरे मृत्यु भय थाए। रोगी निजर मृत्यु समय केवे से निरूपण करी कही थाए एवं समस्त प्रकार व्यथा एथिरे राति रे आसे एवं शीत दिन रे मध्य वृद्धि पाई थाए। एथिरे तृषा अस्थिरता जेउठी थिले भी ताहा शीत दिन रे ठंडा द्वारा चक्षु प्रदाह हेउ बा सर्दी छिंक काश हेउ बा कर्ण व्यथा हेउ दांत व्यथा हेउ बक्ष व्यथा हेउ बा उदरामय बा आमाशय हेउ भल काम दे थाए। जदि तृषा एवं अस्थिरता थाए यही सबू रोग रे एकोनाइट प्रथम अवस्था रे बहुत बढ़िया काम दे थाए। नवजात शिशु जदि झाड़ा परिस्रा न होउची बहुत समय धरी ताहले एकोनाइट 30 को आमे जदि प्रयोग करिबा ताहले बहुत लाभ मिली थाए। आश्चर्यजनक भावे आमे एथिरु बहुत सफल पाई थाओ। भय हेतु जदि उदरामय होता है बा ज्वर होता है बा मिसकैरेज होता है गर्भस्राव होता है ताहले एकोनाइट सेथिरु रक्षा करता है। शीत दिन में आमर छातीर व्यथा होता है एवं खरा दिन में आमर पेटर व्यथा होता है बा आमर उदरामय एवं आमाशय देखा देता है। एथिरे आमे जदि एकोनाइट निम्न पावर 3x किंबा 30 को प्रयोग करे आमे भल लाभ पाई थाओ। समस्त इन्फेक्शन रो प्रथम अवस्था रे एकोनाइट होची प्रथम औषध एवं एथिरे आमर शेषलिक झिल्ली आमर नाकरे हेउ बा पाटी रे हेउ शेषलिक झिल्ली रे शुष्कता देखा दे थाए एवं आमर मांसपेशी रे व्यथा देखा दे थाए। एकोनाइट दवा द्वारा से सब ठीक होता है।
इंटरनल बॉडी रे आमर ज्वलन कष्ट देखा थाए एवं ठंडा अनुभूत होता है। झिम झिम लगे एवं आम नमनेस देखा थाए विभिन्न अंगरे। एकोनाइट को आम तरुण अवस्था व्यवहार करवा आमर जेते बेले प्राथमिक अवस्था रोगर अग्रगति हो न थाए एवं आमर पैथोलॉजिकल चेंजेस किसी हो न थाए सेते बेले एकोनाइट बहुत बढ़िया काम दे थाए। किंतु जेते बेले आमर रोगर पैथोलॉजिकल चेंजेस हो जाई थाए सेते बेले या काम करे नाही, सेति यहाँ को प्रयोग करवा निषेध अछि। धरतु मलेरिया हैला बा आपण एंटेरिक फीवर हैला टाइफॉइड हैला ताहेले सेतिरे एकोनाइट को प्रयोग कले किसी लाभ मिले नाही। सेति आमे केवल प्राथमिक अवस्था यार प्रयोग करवा उचित। यार समस्त लक्षण राति वृद्धि पाए एवं संध्यारे वृद्धि पाए एवं आबद्ध कोठरी रे मध्य वृद्धि पाए। विश्राम नेबा द्वारा एवं खोला पवन रे रोगी को आराम लगी थाए। शीत दिन रे जो पक्षाघात होउची या को बारंबार खाइबा को पड़ी थाए विथ क्विक सक्सेशन फल से आराम मिली थाए। यह सहित यदि कष्टिकम दिया जाए पक्षाघात रोग रे बहुत उन्नति आसी थाए। आमाशय जेते बेले मार्शन काम दिए नहीं आमे सेठी यदि एकोनाइट प्रयोग करू थाए ताले आमे लाभ पाई थाउ। आमाशय रंग सेते बेले सबुज रंग होता है एवं परिस्रारे कष्ट होता है एवं गरम अनुभूत होता है। एकोनाइट रो अन्य सिम्पटम होची एकोनाइट रोगी यदि घोड़ी हो सोची यदि वस्त्र घोड़ी हो सोची ताले झाड़ तार बही जाऊ थाए झाड़ बाहरे एवं यदि कपड़ा को बाहर कर दिया जाए गुड़णी को ताले झाड़ किसी भी न थाए। एकोनाइट रोगी को सबु जिनिस पिता लगे पानी व्यतीत एवं पानी पीवा पई इच्छा हुए एवं जेते पिउथिले मध्य ताकू शोष लागु थाए। एकोनाइट रोगीर चक्षु रोग जदि होइची ताइले से आलोक को देखि पारे ना, आलोक असह्य होता है। ठंडा हेतु हो बा आखिरे बाह्य पदार्थ किसी पड़ी जाई थाउ एवं आखि लाल रंग हो जाइछि इन्फेक्शन हैला बोलिया दिसुची ताहेले एकोनाइट ताकू सहजरे आरोग्य कर देता है। बंधुगण मोर चैनल को आपण माने यदि सब्सक्राइब करि नाहंती सब्सक्राइब करंतु, बेल बटन को टच करंतु, लाइक करंतु एवं मोर शेष पर्यंत प्रत्येक वीडियो देखंतु एवं शेयर मध्य करंतु। आज पई मु एतिकिरे रहूची परे पुणी देखा हेबो। जय भगवती जय जगन्नाथ।